की धरती जलेगी ना रहे तकबीर से, शिर की खेती जलेगी ना रहे तकबीर से, कुफ्र की धरती हिलेगी ना रहे तकबीर से, शिर की खेती जलेगी ना रहे तकबीर से, ना रहे तकबीर का नारा लगाओ दोस्तों, हर कली खेती रहेगी ना रहे तकबीर, सलाम
बरकातुहु व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या नबी अल्लाह। हजरात मोहब्बे मोहतरम जनाब खुर्शीद आलम साहब और उनके बिरादर जनाब मोहम्मद फैज साहब ने अपने वालिद गिरामी मोईज़ आलम साहब की सरपरस्ती में आज अल्हम्दुलिल्लाह शाहे दीना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया और आप देख रहे हैं वो शोरा आज आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो हिंदुस्तान से बाहर भी अपना कलाम पढ़ने और सुनाने जाते हैं। मेरा ख्याल है कि अतराफ की जितनी मस्जिदें हैं यहां से लेकर नरवल तक सारी मस्जिदों के इमाम भी तशरीफ फरमा और ये उनकी खुशी साहब की मोहब्बत है कि इतने लोग इनकी दावत पर शहीद हो रहे हैं। इसी बस में मोहब्बत में थोड़ी देर के लिए हम भी हाजिर खिदमत हैं, शायर मिसरे हाजिर हैं, जमील भाई करीम भाई की तरह मेरी आवाज नहीं है लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इनकी भी मेरी तरह नहीं है। चार मिसरे हाजिर हैं। कुरान कहता है कि मरते नहीं खुदा वाले, हमारे उलमा बहुत कसरत से हैं, आप लोगों को बैठाया गया है और उस कलमा को हटाया गया है तो इसका खास ख्याल रखें, वरना बच्चे ज्यादा अच्छे से दाद भी दे लेते हैं। कुरान कहता है कि मरते नहीं खुदा वाले, कुरान कहता है कि मरते नहीं खुदा वाले, सुभान अल्लाह, ये शान दुनिया में रखते हैं मुस्तफा। अब कुछ लोगों का चेहरा देख लो तो तीन दिन तक धोनी ना हो। कुरान कहता है कि मरते नहीं खुदा वाले, ये शान दुनिया में रखते हैं मुस्तफा वाले। अगला मिसरा मेरे तेवर से समझिएगा, ग्राउंड बहुत छोटा है, चौके छक्के नहीं ले सकते, कहीं कट मिल जाए तो कैच कर लेना। हवाए खुश न ठहरी तो देखना एक दिन, हवाए खुश न ठहरी तो देखना एक दिन, निकल पड़ेंगे जमीनों से कलबला। चार मिसरे उसकी जगह दूसरे सुन रहे फौलाद का दिल पत्थर का जिगर, फौलाद का दिल पत्थर का जिगर, पारा पारा होता, फौलाद का दिल पत्थर का जिगर पारा पारा होता है जब नाम अली का लेते मैदान कट गया है, महंगाई का रोना वो रोए जिन्होंने जिताया है, महंगाई का रोना वो रोए बाजार है जिनकी आंखों में, महंगाई का रोना वो रोए
میری تقریر کا موضوع ہے قرآن اور دنیا. سبحان اللہ, قرآن اور دنیا. اس محور پر تقریر کا تیور گردش کرے گا. ہم اور آپ صبح شام قرآن پڑھتے ہیں. شروع کہاں سے ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور مکمل کہاں پہ ہوتے ہیں؟ والناس. تو بسم اللہ میں بے پہلے اور ناس میں سین آخری میں بے سب سے پہلے اور بے چھوٹی سین. بے کو سین سے ملاؤ. بس سے بولو یار. بس بس جو کچھ ہے قرآن ہی ہے. اور اگر کوئی اردو زیادہ پڑھا لکھا ہو اب وہ بے کو سین سے نہ ملائے اور کہہ گیا میں تو الٹا کام کرتا ہوں, میں کہوں گا سین کو بے سے ملا دے. یعنی سب کچھ قرآن مہد سے لے کر لہد تک سارا قانون اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا. ہر شے کا بیان قرآن میں ہے. مولا علی شیر خدا قرآن کی تفسیر بیان کر رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں ہر شے کا بیان قرآن میں, ہر شے کا بیان قرآن میں. ایک یہودی سے برداشت نہ ہوا, اتنی سی ٹھٹی والی داڑھی لے کے کھڑا ہو گیا. کہا ہر شے کا بیان قرآن میں ہے, تجھے بتائیے مولا علی شیر خدا میری داڑھی کا بیان کہاں؟ اور آپ کی داڑھی تو گھنی ہے, اس گھنی داڑھی کا بیان قرآن میں کہاں؟ میں مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیغمبر علی حیدر اسد الدین ختم الرسول زوج بتول مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں ناتان تیری داڑھی کا بیان بھی قرآن میں ہے اور علی کی داڑھی کا بیان بھی قرآن میں ہے. دیکھ اللہ قرآن میں فرماتا ہے والولد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ والذی خبث لا یخرج الا نکدا. سرکار یہودی پوچھ رہا ہے مولا علی سرکار سے, علی کہتے ہیں دیکھ قرآن میں تیری بھی داڑھی ہے میری بھی داڑھی ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جو اچھی زمین ہوتی ہے, عمدہ زمین ہوتی ہے, اس میں سبزہ اگتا ہے, اچھی زمین کو دیتا ہے نا, کیسا سبزہ پیدا ہوتا ہے. اور جو جل زمین ہوتی ہے, پتھریلی زمین ہوتی ہے, اس میں تھوڑا بہت کہیں گھاس پھوس نکل آئے, بولو سبزہ نہیں اگتا. یہ تو اللہ نے قرآن میں فرمائی دیا کہ اچھی زمین پہ اچھا سبزہ اگتا ہے, اور جو بنجر زمین ہوتی ہے تھوڑا بہت نکلتا ہے. دیکھ میری داڑھی, میری داڑھی دیکھ, یہ اچھی زمین ہے, سبزہ اچھا نکلا ہے. اور تیری داڑھی جو ہے دیکھ اس تھوڑی کو, یہ بنجر زمین ہے اس لیے تھوڑا بہت ہی نکلا. حضرات یہ وہ قرآن ہے, یہ وہ اللہ کی کتاب ہے. آج معلوم لازمی ہی نہیں بلکہ نوٹ کرو, اس قرآن کو بدلنے کے لیے ابو جہل بھی آگے آیا تھا, مگر وہ قرآن جس کو ابو جہل کی جہالت نہ بدل سکی, وہ قرآن جس کو ابو لہب کا غرور اور کبر نہ بدل سکا, وہ قرآن جس کو عتبہ شیبہ کی تحریکیں نہ بدل سکی, وہ قرآن جس کو مشرکین عرب نہ بدل سکے, وہ قرآن جسے کافرین مکہ نہ بدل سکے. ارے وہ قرآن نوٹ کرو جس قرآن کو یزید کا متوالا پن نہ بدل سکا, ارے کربلا میں یزید نہ بدل سکا, لکھنؤ میں پلید کیا بدلے گا؟ ہمارے
मेरे शोहर को न बदल सकी। मुजद्दीद अल-फसानी इमाम रब्बानी ने वो ठोकर मारा कि अकबर की सल्तनत मिट जाती। कुरान जिंदा, कुरान आगे बढ़ रहा। अरे वो कुरान जिसे रुश्दी से लेकर रजवी तक कोई नहीं बदल सकता, उस कुरान को ये धोती और लंगोटी वाले क्या बदलेंगे। बकवास रोको, जुबानें बंद करो। कुरान के खिलाफ बोलने का अंजाम देख लिया, तुम्हारे ही लोगों ने हयाती कब्र उखाड़ के फेंक दी। कुरान के खिलाफ बकवास करने का अंजाम देख लिया, तुम्हारी ही जमात ने खाली। हम तो पहले ही कर चुके थे। तुमने इस बकवास का अंजाम देख लिया, तुम्हारे ही लोगों ने ऐलान कर दिया इसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई जाएगी। गोया भारत की तो जमीन कुरान के खिलाफ बोलने वाले पर तंग हो जाए। कुरान के बदलने की बात करने वालों, कुरान की अहमत पर उंगली उठाने वालों, कुरान के खिलाफ तहरीके चलाने वालों, आंदोलन छेड़ने वालों, दुनिया में कुरान इसलिए नहीं आया कि तुम कुरान को बदलो, कुरान इसलिए आया है कि वो तुम्हें बदल दे, तुम्हारा समाज बदल दे, तुम्हारी बिगड़ी तकदीर बदल दे, तुम्हारा मुकद्दर बदल दे। अरे देख तू क्या, इस कुरान को तो, इस कुरान को देख कि जब बहन ने कुरान पढ़ा तो भाई उमर का दिल बदल गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर कलम करने जा रहे थे, पूरी मीटिंग करके निकले थे काबे से, बड़े बड़े मक्के के नेता जमा होते, अब उजहे जैसे भाजपाई बड़े बड़े लीडर आ गए थे, इस्लाम का खात्मा कर दो, पैगंबर इस्लाम पर तलवार चला दो, बड़े हंगामे चल रहे थे। उमर ने जिम्मेदारी ले ली थी, मैं जा रहा हूँ सर रसूल कलम करने के लिए, और रास्ते में चले अब्दुल्लाह इब्ने नुमान से मुलाकात हो गई। उन्होंने पूछा उमर कहाँ जा रहे हो, बहुत गुस्से मत होते हो। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन फैलाना शुरू कर दिया है, 45 लोग का दाखिल इस्लाम हो गए, एक और अगर कोई कलमा पढ़ देगा तो इस्लाम की बॉडी रजिस्टर्ड हो जाएगी, इसलिए मैं जा रहा हूँ सर कलम करने के लिए। इब्न नुमान कहते हैं उमर होश की दवा खाओ, आशमियों से लड़ना आसान नहीं है, कुरैशियों का मुकाबला आसान नहीं है, इस वक्त के बेउमर तुम्हारी छज्जियां बदल जाएंगी, बिगाड़ दी जाएंगी, होश की दवा खाओ, नबी की तरफ जा रहे हो। कहा इतने नुमान बड़ी हमदर्दी में बोल रहे हो, क्या तुम भी मुसलमान हो गए। कहा यार हमारी क्या बात करते हो, आज तो तुम्हारी बहन फातिमा मुसलमान। मेरे ही घर में कुरान। उमर समझदार थे तो पहले अपने घर की खैरियत मालूम करने निकल पड़े। हमारे यहाँ कम से कम एक दर्जन नेता हैं कि अपने घर की खैरियत नहीं मालूम कर रहे, कहाँ कहाँ इस्लाम है। बात है, वाह वाह, वो समझदार थे। चले दरवाजे पे पहुंचे, दरवाजा खटखटाया, बाहर उमर खड़े हैं, अंदर कुरान पढ़ा जा रहा है, अंदर कुरान की तिलावत हो रही है। जैसी उमर की आवाज मालूम हुई, बहन ने उस सहीफे को छुपा दिया, दौड़ी दौड़ी आई, दरवाजा खोला, भाई जान कैसे आए। फातिमा मुझे मालूम हुआ है कि तुम दाखिल इस्लाम हो गई हो, तुम मुसलमान हो गई हो और तुम कुरान पढ़ रही थी। उमर इब्न खत्ताब की बहन ने बता दिया कि इस्लाम में ततैयाबाजी नहीं है। कहा हाँ हाँ हमने पढ़ दिया है कलमा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उमर कहते हैं क्या भाई का डर नहीं था, भाई का खौफ नहीं था, मेरा नाम सुनकर अरब के बड़े से बड़े शोर मकाम जाते हैं। बहन फातिमा कहती है भाई जान जिसके दिल में खुदा का खौफ होता है,
जमाने से उमर में सरकार ने तमाचा उठा लिया और बहन के चेहरे पर मारा। उमर ने तमाचा गांव की बालें टूट कर जमीन पे गिर गया, चेहरा सूज गया, खून से शराबोर हो गया चेहरा। खसी तालीम इस्लाम की ये खातून जमीन पर गिर गई मगर कह रही थी तड़प तड़प के, भाईजान तमाचा मार करके चेहरा मोड़ा जा सकता है, तमाचा मार के मेरा चेहरा दायरे कर दो, बाएं कर दो, किस साइड जाओ कर दो, मगर कान खोल करके सुन लो, तमाचा मार कर चेहरा को मोड़ा जा सकता है मगर उस दिल को कौन मोड़ेगा। सच्ची करने के बाद भी कुरान की मोहब्बत में कोई कमी नहीं हो रही तो कहा अच्छा बहन मुझे भी कुरान सुनाओ, लगा के मुझे भी जोर से बोलो जरा मुझे भी। तो जानते हो बहन ने क्या किया, भाई को कुरान सुनाने के काबिल बनाया। खाना पड़ता है कुरान छूने से पहले वजू करना पड़ता है। कितनी समझदार बहन है, कुरान पढ़ने के लायक बनाया। और हमारे मुल्क में कितने नाम नमूद वाले नाहिल लोग हैं कि टोपी पहनाने लगते हैं बगैर टोपी के लायक बनाए हुए। बोलो बगैर टोपी के लायक बनाए। उमर ने कुरान सुना, बहन ने कुरान पढ़ा, उमर के दिल में इंकलाब आने लगा, तब्दीली आने लगी। कुरान के बदलने की बात करने वालों कान खोल कर को सुन लो, तुम्हारी नस्लें तबाह हो जाएंगी, तुम्हारा वजूद बाकी न रहेगा मगर जब तक ये दुनिया बाकी है मिंबरों से आवाज कुरान को आएगी, मेहराबों से कुरान की आवाज आएगी, मदरसों से कुरान की आवाज आएगी, खानों से कुरान की आवाज आएगी, दसगाहों से कुरान की आवाज आएगी, हाफिजों के सीनों से कुरान की आवाज आएगी। कुरान तो मदीने के मुहम्मद पर नाज़िल हुआ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने उस पैगंबर की शान में उस रसूल की अज़मत में उंगली उठाई है, हमने उस पैगंबर के खिलाफ तहरीके चलाई है, आंदोलन छेड़ा है, हमने पैगंबर के खिलाफ कत्ल की साजिशें की है, मगर बहन तमाचा खा खा के कुरान सुनने वाली बहन आज तुमने कुरान सुनाया मेरा दिल बदल गया है। मुझे महसूस हो रहा है कि जिस कुरान की अजमतों का आलम यह है तो ये कुरान जिस पर नाज़िल हुआ है उस रसूल की रिहातों का आलम है। बहन ले चलो मुस्तफा के पास, बहन ले चलो रसूलुल्लाह के पास, बहन ले चलो पैगंबर के पास। हजरत कहने दो बहन वास्ता है, बहन नबी के पास जाने का वास्ता है, उमर को नबी के पास ले कौन जा रहा है, खुदा का कुरान ले जा रहा है, कुरान की समात ले जा रही है, कुरान की कशिश ले जा रही है, कुरान की पाकिस्तानी ले जा रही है। उमर इब्न खत्ताब चल पड़े, अजीब है सहाबा ईमान ला चुके हैं, अमीर हमजा जैसे सहाबी मुशर्रफ भाई सलाम हो चुके हैं, सरकार की बारगाह में सहाबा मौजूद हैं। उमर को देखा, कहा या रसूल अल्लाह दीन के दुश्मन आ रहे हैं, या रसूल अल्लाह दीन के बागी आ रहे हैं, मगर आज मेरे रसूल का तेवर बदल गया। और पैगंबर कहते हैं मेरे सहाबा सुनो आ रहे हैं तो आने दो, अगर उमर की नीयत और इरादा साफ सुथरा होगा तो मुस्तफा के कदम हाजिर हैं।
और अगर आज उमर की नियत में कोई गड़बड़ी होगी तो आज उमर ही की तलवार होगी, उमर ही का सर होगा। तवज्जो कीजिए जरा सा। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते आने दो, उमर आए करीब आ गई, खड़े हो गए। अब उमर की नजर रसूल पर और रसूल की नजर उमर पर। नबी मुस्कुरा के फरमाते उमर क्या ईमान लाने की उम्र नहीं आई? क्या कहने, क्या कहने? ये सुनना था कि कदमे रसूल में गिरे का सरकार पढ़ा दीजिए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। सुभान अल्लाह। मुशर्रफ अलैहि सलाम हो गए। सुभान अल्लाह। मैंने कहा उमर नबी के कदमों पे गए, मुसलमानों हो गए, कुरान सुना, साहिबे कुरान के पास पहुंचे, मुसलमान हो गए। ए उमर, आपकी तलवार के बड़े बोल वाले थे, अहले अरब आपकी बहादुरी शुजात जमा मर्दी का जिक्र करते थे। उमर कौन सी तलवार लेके गए थे कि नबी के सामने बेबस हो गए? तलवार कौन सी थी? नबी के सामने पहुंचकर नबी के कदमों में आ गई। उमर कहते हैं ये लोहे की थी जिसको मुस्तफा के अखलाक की तलवार ने टुकड़े कर दिए। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी के अखलाक से तलवार टूट गई। हमने कहा सुनो, कहां हो बोलो, तवज्जो चाहता हूं ये कलमे के लिए। मैं कहां है बोलो जो ये कहते हैं नादान, 26 आयतें निकाली गई दहशत गर्दी फैलाने के लिए, इनको इजाफे के तौर पर किया गया और वो भी अजिल्ले सहाबा ने किया, सैयदना सिद्दीक अकबर, सैयदना फारूक आजम, सैयदना उस्मान गनी, इन खुलफाए सलासा पर इल्जाम लगाने वालों कि इन्होंने मनमानी की है और इन्होंने ताकत के जरिए इस्लाम को फैलाना चाहा। ऐ नादान, तुझे मैं पढ़ने की दावत देता हूँ, सिर्फ एक सहाबी की मिसाल पेश कर रहा हूँ, सैयदना उमर इब्ने खत्ताब की, कि कहता है कि ये चाहते थे कि ताकत के जरिए इस्लाम को फैलाया जाए, तो ये बता मेरे मुस्तफा के पास अपनी ताकत लेके कौन आया? अरे तेरी समझदारी कमजोर है क्या? जब हालत कुफर में थे, उमर हालत कुफर में थे तो पूरी ताकत से इस्लाम रोक रहे थे, पूरी ताकत से इस्लाम रोक रहे थे, लेकिन देख इस्लाम ताकत से नहीं फैला, उमर ताकत लेकर के आए थे, मुस्तफा ने अल्लाह पेश किया था। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल बरा, दूर गाजी इस्लाम, नारे तकबीर। कहां की ये ताकत है? करीना से हिलो, ये खुद ही उमर तलवार लिए हैं और खुद ही मुसलमान हो रहे हैं, खुद ही कलमा पढ़ रहे हैं, खुद ही दाखिल इस्लाम हो रहे हैं। मोहतरम सामेगी खराब, एक बात और मैं कहना चाहता हूँ, ये क्या इनके गुरु लोगों ने 24 आयतों का मसला उठाया था और चेहरे ने सोचा कुछ नाम पैदा करने के लिए दो आयतें और बढ़ा लो। ये सारी कारस्तानी हम तुम्हारी जानते हैं मलून रजनी, तुम्हारा मकसद ये है। वो तो हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने इंसाफ से काम लिया और सीबीआई इंक्वायरी लगा दी, ऑर्डर कर दिया कि सीबीआई इसकी जांच की जाए। वसीम साहब, वसीम नजमी, जांच चल रही है। सोचा बचे कैसे, वक्फ बोर्ड की बहुत जमीनें बेचा, अब बचाएगा कौन? तो कहा इन्हीं की गुलामी में आ जाओ। मगर हमारे मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के अच्छी तरह जानते हैं कि ये हमारी हमदर्दी में नहीं बोल रहा, ये अपने बचाव में बोल रहा है। भारत के अंदर कानून जिंदा है, इंसाफ जिंदा है, इंसाफ और कानून का बोलबाला रहेगा। 26 आयतों की बातें करने वाले, तू 26 आयत की बात कर रहा है, सुन। तेरे गुरु लोगों ने तो बहुत पहले हंगामा कर दिया था और कोई कुरान के खिलाफ कुछ बोल रहा था, कोई कुछ बोल रहा था, कोई कान में रुई डाल के चला रहा था, कुरान ना सुना ही पड़ रहा है, तरह तरह से हंगामे कर रहे थे,
माहौल खराब कर रहे थे, तो अल्लाह ताला ने बड़े प्यार से इन लोगों से फरमाया था, इन कुंतुम फी रैबी मिम्मा नज़लना, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अला अब्दही اللہ نے چیلنج کر دیا، اللہ کے بندو تم 26 آیتوں پہ کیوں خاموش ہو؟ یہ 1400 سال پہلے اللہ نے چیلنج کر دیا تھا، ہم نے اپنے خاص بندے پر جو آیتیں نازل فرمائی ہیں، اگر تمہیں شک و شبہ ہے تو اس کے مثل ایک سورت بنا رہا ہوں، ایک سورت تو لے کے آؤ، اللہ نے چیلنج کر دیا، ارے حضرت صدیق اکبر پر، فاروق اعظم پر، عثمان غنی پر، قرآن کی تحریف کا الزام لگانے والے نادان سول، جب اللہ نے یہ پیغام دیا تھا تو یہ صحابہ کا منشا تھا کہ اللہ کی طرف سے چیلنج کر دیا، وہ کیا تبدیل کریں گے، وہ تو اس چیلنج کو عام کر رہے تھے، لاؤ ایک سورت، لاؤ قرآن کے مثل ایک سورت، لاؤ قرآن کی طرح ایک سورت، نہیں لا سکتا، اور اللہ نے یہ بھی کہا تھا سارے مددگاروں کو بلا لو، مددگاروں کو بلا، یہ لکھنوی کا تو کوئی مددگار بھی نہیں، کیا بات، بہن نے چھوڑا، ماں نے چھوڑا، بھائی نے چھوڑا، مجتہد نے چھوڑا، مذہب نے چھوڑا، دھرم نے چھوڑا، قبرستان نے چھوڑا، اس کا تو مددگار بھی کوئی نہیں، بولو وہاں کچھ مددگار تھے، لا منا دھوب لا الا سنا، میرے مکان کا، میری دکان کا، میرے میدان کا، میرے گھر کا، میرے دعا کا، الگ الگ مارکیٹ کے معبود آنے باتیں، اللہ نے کہا بلاؤ سارے مددگاروں کو اللہ کے علاوہ، اللہ نے کیا بولنا، من دون اللہ سوائے رب کے، کیا برجستگی ہے بیان میں، دیکھو خدا کی قدرت کاملہ، سوائے بولا سارے مددگاروں، اور یہ بھی فرما دیا اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، اس کا مطلب یہ بلا نہیں سکو گے تو تم جھوٹے ہو، تم قصاب ہو، جھوٹے ہو، یہ 1450 سال کے بعد ایک جھوٹا پھر لکھنؤ سے ایک چوہا نکل پڑا، لیکن میں بہت پیار و محبت کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں اور آپ سب کو سمجھانا چاہتا ہوں، میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ کے ذہن پر اچھی طرح میری بات اتر رہی ہوگی، وہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہو نا، لیکن اگر سمجھنے کی کوشش کر رہے ہو تو ایک بات اور بتا دو محبت کے ساتھ، بولو پوری توجہ ہے، ذہن حاضر ہے، اب سمجھ لو، یہ ہمارا ہندوستان ہے، یہاں کا ایک اپنا سمویدھان ہے، قانون ہے، اسی سے ملک چلتا ہے، لیکن اگر ہندوستان کے قانون کو پاکستان بدلنا چاہے تو اس کی ہمت ہے کہ بدلنے کا، اگر بنگلہ دیش بدلنا چاہے، امریکہ بدل سکتا ہے، افریقہ، ایشیا، ملیشیا، انڈونیشیا، سعودیہ، نیبیا، کمبوڈیا، کوریا، منگولیا، مالدی، بھوٹان، سنگاپور، برما، ویتنام، اسپانیا، رومانیا، بلغاریا، چیکوسلوواکیا، یوگوسلاویا، بلغاریا، کوئی بدل سکتا ہے بھارت کے قانون کو؟ اب جب پوری دنیا کے ممالک ہندوستان کا بنایا قانون نہیں بدل سکتے تو قرآن کا بنایا قانون، یہ مولا کا قانون، کبریا کا قانون،
परवरदिगार का नाम नूर। अरे गधौल नसी, थोड़ा भी शऊर हो तो समझ ले हम कुरान की मोहब्बत में बोल रहे हैं तो हार फूल डाले जा रहे हैं, अब तू नफरत में बोल रहा है तो जूता चप्पल चलाए हैं। पूरा सहन अपना हाजिर करिए और समझने की कोशिश कीजिए, ये वो कुरान है कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस पर पूरी दुनिया का मुसलमान कुर्बान होने को तैयार है। कुरान के खिलाफ कोई आवाज सुनने के लिए तैयार नहीं है, कुरान की अजमत पर कोई उंगली उठाई जाए इसके लिए कुरान तैयार नहीं है, ना कोई मुसलमान का बच्चा तैयार है। अब मुझे एक बात और बताओ, मोहब्बत के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के शरीफ से हिजरत फरमाकर मदीना तैयबा तशरीफ लाए और एक इस्लामी रियासत का कायम फरमा लिया, तो अब अल्लाह के नबी ने वतन छोड़ दिया, घर छोड़ दिया, मक्के में रहने लगे, अब तो दुश्मनों को खामोश हो जाना चाहिए, मगर नहीं, दुश्मन ने इस्लाम ने क्या किया, इस्लाम के पुराने दुश्मन यहूदियों को मिला दिया और इस्लाम के खिलाफ आंदोलन तहरीक चालू किया, जिसका नतीजा ये निकला कि मैदान बद्र में बाजाबता जंग हुई, दुश्मनों की तादाद हजारों से ऊपर और इस्लाम के मानने वालों की तादाद 313। लेकिन आप जान रहे इसमें कानून क्या था, तरीका क्या था, ये जो जंग होने जा रही थी ये बाजाबता इस्लाम की पहली जंग है, 313 उतरे हैं, किनके मुकाबले में, हजारों के मुकाबले में। अगर इस्लाम में दहशतगर्दी होती, आतंकवाद होता तो अल्लाह के रसूल ने इजाजत दी होती, वापस जाओ, बाद में खुफिया जंग चलेगी, सर्द जंग चलेगी, अभी तीन गुना तुम्हारे सामने है, वापस जाओ, मगर नहीं, मसला ये था कि वो हमला आवर थे तो पैगंबर ने कहा अपने बचाने के लिए निकलो, अपने दिफा के लिए निकलो, और दिफा का हक हर मुल्क को हासिल है, आज अगर पाकिस्तान हमको आंखें दिखाए तो हम खामोश रहेंगे, चाइना हमारी सरहदों में घुसने की कोशिश करे हम चुप रहेंगे, नहीं भाई, चाइना जैसे लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को हम मोहब्बत से समझाना चाहते हैं, तुमको अपने वतन से मोहब्बत, हमें अपने भारत से मोहब्बत, भारत की सीमा और सड़क पर दूसरे की बात करने वालों, भारत को आंखें दिखाने वालों, हम ऐसी आंखों को फोड़ डालेंगे, भारत को उंगली दिखाने वालों, हम ऐसे बाजुओं को काट डालेंगे, ये हमारे पुरखों और बुजुर्गों का वतन है, तो ये आज भी हक हासिल है, बोलो अपने वतन की हिफाजत का, ये हक कहाँ से मिला है, ये हक का तरीका तो इस्लाम ही ने अदा किया, 1400 साल पहले मेरे पैगंबर ने यह हक अदा किया था कि जब तुम्हारी जान खतरे में हो तो तुम्हें भी तलवार उठाने की इजाजत है। अब जरा और एक बात सुन लीजिए, मैदान बद्र है, तलवार उठाने की इजाजत है, दीगर जगहों की भी इजाजत है, मगर जानते हो इस्लाम का कानून क्या था, कान खोल करके मेरी बातें सुन लीजिए और जो लोग ना आए हो उनका की पैगाम पहुंचा दीजिएगा, क्या कानून था कि अरे मुजाहिदीन इस्लाम जंग करते करते तलवार चलाते चलाते अगर तुम्हारे सामने दुश्मन का कोई बच्चा आ जाए तो तलवार रोक लेना, अगर तुम्हारी इज्जत में दुश्मन के घर की कोई औरत आ जाए तलवार रोक लेना, तुम्हारे तलवार की इज्जत में अगर दुश्मन का कोई बूढ़ा बाप आ जाए तो तलवार को रोक लेना, मेरे नबी क्यों रोकने के लिए कह रहे हैं, इसलिए कि वो बूढ़ा है, वो बच्चा है, वो औरत है, इनके अंदर तुम्हारी जान का कोई खतरा नहीं है, ये बच्चा तुम्हारी जान नहीं ले सकता, ये औरत तुम्हारे जान पे हमला नहीं कर सकती, ये बूढ़ा तुम्हारी जान नहीं ले सकता, तो जब तुम्हारी जान नहीं ले सकता उसकी जान मत लेना, उस पर हमला मत करना, हमला उस पर करना जो तुम्हारी जान के लिए खतरा है, यही है डिफेंस, यही है दिफा, ये इस्लाम भी सिखा रहा है,
دیگر مذاہب بھی سکھا رہے ہیں، دیگر ممالک بھی سکھا رہے ہیں۔ حضرات قرآن کی حفاظت تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے، اللہ فرما رہا ہے قرآن کی حفاظت، اور یہ تو واضح طور پر ذات قرآن میں فرمایا ہے انہا نحن نزل نسیر و انہا لہو لحافظون، بے شک ہم نے قرآن نازل کیا ہے اور ہم ہی قرآن کی حفاظت کریں گے۔ اللہ نے نازل کیا اور اللہ فرماتا ہے ہم ہی قرآن کی حفاظت کریں گے۔ ذرا ایک بات بتائیے، نازل ہونے والی کتابیں تو اور بھی ہیں، تورات، زبور، انجیل، یہ سب نازل ہونے والی کتابیں، اللہ نے ان کتابوں کو نازل فرمایا تو ان کی حفاظت کی ذمہ داری قوم کو دے دیا، امت کو دے دیا، تم حفاظت کرنا۔ موسیٰ، عیسیٰ، داؤد، یہ تمہاری کتابوں کی حفاظت تمہاری امت کرے گی، مگر میرے رسول پر قربان جاؤ، نبی کے مقام محبوبیت پر قربان جاؤ، رسول اللہ کے مقام عبدیت پر قربان جاؤ، کہ جب میرے خدا نے اپنا کلام آخر نازل فرمایا تو ارشاد فرمایا محبوب وہ اور کتابیں تھیں جن کی حفاظت کی ذمہ داری ہم نے امتوں کی دی تھی، لیکن مصطفیٰ یہ کتاب تو ہم نے اپنے حبیب پر پچھلی کتابیں نازل ہوئی ان کے حافظ صرف نبی ہوتے تھے، صرف نبی ہوتے تھے، توجہ کیجیے، صرف نبی ہوتے تھے۔ مگر جب اللہ نے قرآن اپنے محبوب پر نازل کیا تو اللہ نے کیا فرمایا، ہم اس کی حفاظت کریں گے، ہم نے نازل کیا ہم حفاظت کریں گے، تو اب صرف نبی حافظ نہیں، صرف جبریل امین حافظ نہیں، قرآن کا تو بچہ بچہ حافظ ہے قرآن نظر آ رہا ہے۔ اگر گارنٹی سے دیکھو کم سے کم اتنی کم جگہ میں، اتنی کم جگہ میں بولو، کم سے کم میری معلومات میں ایک درجن حافظ قرآن یہاں بیٹھا، یہ قرآن مٹھانے کی بات کر رہے ہیں، قرآن کو پابند کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ ارے ناکانو، کان کھول کر کے سن لو، میں تو جہاں تک کہتا ہوں کہ کورٹ تمہارے مقدمے کو خارج کر دے، کیوں 2500 کروڑ مسلمانوں کی دل آزاری ہمارے بھارت کی کورٹ نہیں کر سکتی، ایسے مقدمے کو خارج کر دیا جائے گا۔ اور کورٹ کو بھی یہ معلوم ہے، یہ اگر داخل ہی کر لیا، پابند ہی کر دیا، تو کاغذ پر لکھا قرآن تو چھپنا بند ہو سکتا ہے، مگر یہ جو بھارت میں 2,50,000 حافظ قرآن یہاں کون سی کورٹ پابندی لگائے گی؟ بولو، یہاں کون پابندی لگائے گا؟ حافظوں، تمہارے سینوں کو سلام، اللہ تمہاری عظمتوں کو بلند کرے، اللہ تمہارے درجوں کو بلند کرے، تمہاری رفتوں کو خدا بلند کرے، تم قابل مبارک باد ہو، تمہارا سینہ اللہ نے حفظ قرآن کا ذریعہ بنا، کتنا بڑا انعام اس کو لاکر، کتنا بڑا انعام، سجدے میں سر ڈال کے بولتے رہو حافظو تو اس کو لاکر تم شکر نہیں ادا کر سکتے، اس کا احسان کا شکرانہ نہیں ادا کر سکتے، اس رب کا کرم دیکھو کہ حفاظت ہو رہی ہے قرآن کی اور سینہ تمہارا کہاں آ رہا ہے۔ کیا بات ہے دوستو بزرگوں، ان حافظوں کی
इन आलिमों की कद्र किया करो, मोहब्बत किया करो, ये मोहब्बत की चीजें हैं, यही आज तक दीन का पैगाम आगे ले जा रहे हैं, यही दीन को फरोग दे रहे हैं, यही दीन की बातें आपको बता रहे हैं। हजरत मैं बात कहना चाहता हूँ, कौन नहीं जानता बगदाद में तारीखी मामलात कितने बार आ चुके हैं, तादादियों का जमाना था, जब हंगामे चल रहे थे, माहौल बिगड़ रहा था और उन जालिमों ने कुरान की लाइब्रेरी पर आग लगा दी थी, आग लगा दी थी, किताबें चढ़ा दी थी, पूरा बगदाद खामोश था, एक 80 साल का बूढ़ा खड़ा हुआ और कह रहा था जालिमों लाइब्रेरी में रखा हुआ कुरान जला सकते हो, कमरे में रखा हुआ कुरान तुम दरिया के हवाले कर सकते हो, मगर एक बात तो बताओ, हाथ लड़क रहे थे, सर हिल रहा था, 80 साल का बूढ़ा कह रहा था नादान ये बताओ कुरान कहां से सुनाओ, कुरान की हिफाजत तो ऐसे हो रही है। एक आरिया था मुफस्सिर कुरान मौलाना सैयद नईमुद्दीन मुराकबाती रहमतुल्लाह अलैह से आके मुलाकात करता है और कहता है कि हुजूर आपका कुरान मुझे 14 पार आया, क्या बात है, ये बताइए मेरी वेद आपको कितनी याद, कुरान तो 14 पार याद है मगर ये बता तेरी वेद तुझे कितनी याद, बोला वो तो कुछ भी नहीं याद, देख हमारे कुरान का एजाज है, दोस्त तो दोस्त दुश्मन के सीने में उतर गया, अब ये तेरे हिजाब की कमजोरी ना मुझे याद है ना तुझे याद है, तुम्हारे कहने के मुताबिक तुम्हारी किताब को दुनिया में आए हुए करोड़ों वर्ष गुजर गए मगर ये किताब चंद मुल्कों से आगे ना जा सकी, कुरान सिर्फ 1400 साल पहले आया था, आज पूरी दुनिया में कुरान, पूरे वर्ल्ड में कुरान, पूरी कायनात में कुरान, चप्पे चप्पे में कुरान, हर दुनिया के हर हिस्से में कुरान, हर मकाम पर कुरान, हर गली कूचे में कुरान, हर एरिया में कुरान, कस्बे देहात शहर में कुरान, नगर नगर डगर डगर कुरान, नारे तकबीर अच्छा एक बात और सुनो, बहुत मोहब्बत के साथ इतनी बौखलाहट की है, जिसको देखो वो कुरान के खिलाफ बकवास करने लगता है, तो हर अनचाओ पंचाओ कोशिश ये करता है कि बड़ी शख्सियत से टकरा जाओ तो थोड़ा नाम पैदा हो जाए और नेतागिरी भी चलने लगे, आप जानते हैं, अरे आप तो गैर मुस्लिमों से दुखी होंगे, इस मामले में मैं मुसलमानों से दुखी हूँ, कुछ मुझसे भी टकराने की कोशिश करते हैं, लेकिन सिवाय सब सिवाय सब सिवाय सब सिवाय सब वो ताकत है कि बड़े से बड़े जुल्म का खात्मा, तो इसलिए ये टकराते रहते हैं कि ऐसा करें टकरा जाएं तो थोड़ा नाम फायदा हो जाएगा, तवज्जो फिरके जरा सा ज़हन अपना हाजिर रखिए और समझने की कोशिश कीजिए, नामो नमूद के लिए टकराते हैं क्योंकि कुछ लोग चाहते हैं कि हवाई जहाज से घूमोगे तब भी नाम होगा, कुछ कहते हैं हवाई जहाज न सही गधे ही में बैठ जाओ, तो ये गधे सब गधे की सवारी ढूंढ रहे हैं, सस्ती शोहरत हासिल कर रहे, सोरख मिट जाएगी, बजूर मिट जाएगा, शैतान को तुमसे ज्यादा शोरख, लेकिन आदमी मक्के शरीफ में हो जाते के राम जाकर के रमिये चेमार करते हैं और शैतान को कंकरियां मारते हैं, आज
तुम्हें खबर नहीं है भारत के हर गांव से तुम पे कमजोरी फेंकी जा रही है, हर घर से कमजोरी मारी जा रही है। तो ये कुरान का निजाम हक्कानियत है, पैदाइश से लेकर के मरने तक सारा कानून कुरान ने बयान कर दिया। बोलो, उठने का, बैठने का, सोने का, जागने का, आने का, जाने का, चलने का, फिरने का, खाने का, कपड़े का, लिबास का, शादी की माँ बाप का, अल्लाह का, घर वालों का, पहले वालों का, पड़ोस वालों का, वतन वालों का, सब कुरान ने बयान कर दिया। देख तुझे कपड़े कैसे पहनना है, लिबास कैसे पहनना है, तजारत कैसे करना है, सब कुरान ने बयान कर दिया। मारने के बाद कैसे जाना है, फिर क्या होना है, तो इंसान क्या सलूक होगा, सब बयान कर दिया। हर दुनिया में कोई ऐसी किताब मैं चैलेंज करता हूँ, कोई ऐसी किताब है जो पैदाइश से लेकर मरने तक का कानून बता रही हो? तुम ला नहीं सकते, ये कुरान ही है जो पैदा होने से लेकर मरने तक और मरने से लेकर कब्र में जाने तक, कब्र से उठने तक, मैदान हश्र तक और जन्नत और जहन्नम जाने तक कुरान ही बयान कर रहा है। حضرات کو توجہ دیجیے ذرا سا اور اپنے ذہن میں اس بات کو اتارنے کی کوشش کیجیے، یہ اتنی بوکھلاہٹ کیوں ہے دنیا، قرآن سے اتنی بے چینی کیوں ہے؟ جانتے ہیں کہ بکیں بہت ہیں دنیا میں، بہت ساری بکس ہیں، مگر قرآن سے زیادہ کوئی بک نہیں پڑھی جاتی۔ اچھا، پڑھنے میں بھی عجیب سی لذت ہے، عجیب سی لذت ہے پڑھنے میں بھی، زبان بھی چلتی ہے، آنکھیں بھی کام کرتی ہیں اور دل بھی کام کرتا ہے، اور جو وجد تاری ہوتا ہے پڑھنے والا جھومنے بھی لگتا ہے۔ بولو، کیسی کیفیت اس پہ تاری ہو جاتی ہے، کوئی جھومنا ضروری نہیں ہے لیکن آدمی مارے محبت کے جھومنے لگتا ہے۔ تو قرآن کے نظام حقانیت سے دنیا کا نظام باطل بوکھلا گیا، تو اب ہماری تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ ہر صبح شام ہماری قرآن کے مطابق گزرے، قرآن کی روشنی میں گزرے۔ حضرات، بہت محبت کے ساتھ آپ کو اعلان کرتا ہوں، انشاءاللہ تعالی یہ بڑی خوش نصیب جگہ ہے جہاں محفل میں آپ بیٹھے ہیں اور اتنے علماء شریف ہیں۔ یہاں میں نے ماہانہ ایک محفل قائم کر دی ہے اور یہ خانقاہ چشتیہ اور اشرفیہ بن گئی، ہر مہینے میں یہاں حلقہ ذکر ہوگا، نعت خوانی ہوگی، درود خوانی ہوگی، انشاءاللہ پھر ہم وقت کا اعلان کریں گے، آپ آئیے اور حلقہ ذکر کیجئے، دل کی صفائی ہوتی ہے اللہ کے ذکر کرنے سے۔ یہ سسٹم پورے اطراف کانپور میں ادھر کہیں نہیں تھا، تو ہم نے سوچا کم سے کم دل کی صفائی کی بھی کیندری اور فیکٹری ہے کام نہیں ہے، ان شاء اللہ اسی طریقے کا کام ہوگا۔ اور آپ جو شرکت کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا جو ہمارے امام مسجدوں کے آئے علماء ہیں، کہ ہم ان سے کوشش کریں گے کہ اپنے اپنے علاقے میں حلقہ ذکر کی محفل آپ خود بھی قائم کریں، انشاءاللہ یہاں پوری تربیت دی جائے گی اور اس کے بعد ہر علاقے میں یہ محفلیں قائم ہوں گی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم خورشید عالم صاحب اور فیض محمد فیض صاحب کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، نظر بد سے محفوظ رکھے، صحت و سلامتی عطا فرمائے اور ان کی اس کاوش کو خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وہ معروفی تھی۔